ओम सभी को, आप सभी के अंदर बैठे परमात्मा को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज हम देखेंगे साइनस या फिर सर्दी जुकाम से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए आपको कौन से प्राणायाम करने हैं। प्राणायाम बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर आप प्राणायाम करते हैं तो आपको जो सर्दी जुकाम होता है, जो इन्फेक्शन हो जाता है, वायरस इन्फेक्शन, उससे भी आप बच सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने नॉस्ट्रल्स को, अपने नाकों को, जो नाक में जो अशुद्धि है उसको ठीक करेंगे, उसको निकालेंगे। तो नाड़ी शोधन करेंगे। नाड़ी शोधन से पहले हम थोड़ा सा 2 उंगली हमारी जो हाथ की है तर्जनी, उससे अपने नाक के साइड में इस तरीके से आपको प्रेस करना है, दबाना है, जिससे आपको नाक में सेंसेशन फील होगा। इस तरीके से कंटिन्यू उसको प्रेस करेंगे। ये नोज को साफ करना, रिलैक्स। तो आप देखेंगे आपकी नाक थोड़ी सी खुल गई है और आपको अच्छा फील हो रहा है, थोड़ा सा आप सांस अच्छे से ले सकते हैं। फिर उसके बाद एक एक नाक को हम साफ करेंगे। राइट हैंड ऊपर करना है, नासिकाग्र मुद्रा बनानी है, 2 उंगली फोल्ड करके और 2 उंगली को सीधा, राइट नॉस्ट्रल्स को बंद, लेफ्ट को तेजी से, लेफ्ट जो नॉस्ट्रल है उससे तेजी से श्वास को इनहेल एक्सहेल करना है। ठीक है, ऐसे। जैसे हम भस्त्रिका करते हैं 2 नाक से, वैसे ही आपको 1 नाक से करना है। रिलैक्स। लेफ्ट से कर लिया, वैसे ही राइट से करेंगे। लेफ्ट नॉस्ट्रल्स बंद किया और राइट से तेजी से इनहेल एक्सहेल। क्या करना है आपको, 40 to 50 टाइम, 1 नॉस्ट्रल से, फिर सेकेंड से भी 40 to 50 टाइम तेजी से इनहेल एक्सहेल। उसके बाद हम लेफ्ट से लेंगे, राइट से छोड़ेंगे, राइट से लेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे। पहले हम लेफ्ट से राइट करेंगे तेजी से, फिर उसके बाद राइट से लेफ्ट करेंगे। लेफ्ट से राइट करना है, ऐसे। अरे किसको मोबाइल किसी रखा। लेफ्ट से ही लेना है, राइट से ही छोड़ना है, लेफ्ट से ही लेना है, राइट से ही छोड़ना है। ये हमें तेजी से करना है। उसके बाद हम जिससे छोड़ रहे थे उससे लेना है और जिससे ले रहे थे उससे छोड़ना है। राइट से लेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे, राइट से लेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे। ठीक है, राइट से ही लेना है, लेफ्ट से ही छोड़ना है, राइट से ही लेना है, लेफ्ट से ही छोड़ना है, ऐसे। इस तरीके से आपको 40 to 50 टाइम एक साइड से, फिर 40 to 50 टाइम दूसरे नाक से, ऐसे दोनों से कर लेना है। इससे हमारी क्या हुई, थोड़ा सा नाक हमारी क्लीन हो गई, नॉस्ट्रल्स क्लीन हो गई, नाड़ियाँ शुद्ध हुई। अब नाड़ी शोधन जो एक्चुअल होता है वो होता है होल्डिंग के साथ, तो वो करते हैं। और सूर्य भेदी प्राणायाम उसी का एक टाइप है। तो नाड़ी शोधन हम क्या करते हैं, दोनों नाक से अल्टरनेटिंग होल्डिंग के साथ करते हैं। जैसे लेफ्ट से लिया, होल्ड किया, फिर राइट से छोड़ा, फिर राइट से वापस लिया, होल्ड किया और लेफ्ट से छोड़ा, फिर लेफ्ट से लिया, होल्ड किया, राइट से छोड़ा, राइट से लिया, होल्ड किया, लेफ्ट से छोड़ा। ये नाड़ी शोधन है।
और जब हम सिर्फ एक ही नाक से करते हैं, हमारी लेफ्ट जो है वो चंद्र नाड़ी है और राइट जो है वो सूर्य नाड़ी है। तो जब हम लेफ्ट से लेते हैं, होल्ड करते हैं और राइट से छोड़ते हैं, फिर लेफ्ट से ही लेते हैं, होल्ड करते हैं और राइट से छोड़ते हैं, तो सेम लेफ्ट से लेना, राइट से छोड़ना, ये चंद्रवेदी प्राणायाम है। और राइट से लेते हैं, होल्ड करते हैं और लेफ्ट से छोड़ते हैं। राइट मतलब सूर्य नाड़ी से लेते हैं, होल्ड करते हैं और लेफ्ट से चंद्र नाड़ी से छोड़ देते हैं, वो है सूर्यभेदी प्राणायाम। तो हम सूर्यभेदी प्राणायाम देखेंगे जो कि सर्दी जुकाम के लिए बहुत अच्छा है। आपको उल्टा नहीं करना है, लेफ्ट से लेके होल्ड करके राइट से छोड़ेंगे तो आपके अंदर ठंडक बढ़ेगी और आपका सर्दी जुकाम और बढ़ जाएगा। इसीलिए आपको सिर्फ सूर्यभेदी करना है। सूर्यभेदी प्राणायाम में आपको राइट से लेना है, आपको चंद्रभेदी प्राणायाम नहीं करना है, राइट से लेना है, सूर्यभेदी करना है। तो उसके लिए दाएं साइड से राइट सूर्य नाड़ी से लेना है, होल्ड करना है और लेफ्ट चंद्र नाड़ी से छोड़ देना है। होल्डिंग आप अपनी कैपेसिटी के अनुसार कर सकते हैं। आपको 10 सेकेंड होल्ड करना है। आप काउंटिंग के साथ भी कर सकते हैं। 5 काउंट सांस लिया, 10 काउंट होल्ड किया और 10 काउंट बाहर छोड़ दिया, फिर 5 काउंट लिया, होल्ड किया, 10 काउंट और 10 काउंट बाहर छोड़ दिया। करके देखेंगे एक बार। राइट से लेफ्ट बंद कर देनी है और राइट से लेना है। इनहेल 1 2 3 4 5, होल्ड 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। एक्सेल कर देना है लेफ्ट से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। वापस से राइट से लिया, होल्ड किया और लेफ्ट से छोड़ दिया। राइट से लिया, होल्ड किया और लेफ्ट से छोड़ दिया। दाएं साइड से राइट साइड से लेना है, होल्ड करना है और लेफ्ट से छोड़ देना है। वापस से राइट से लेना है, होल्ड करना है और छोड़ देना है लेफ्ट से। राइट से इनहेल, दोनों नाक बंद करके होल्ड, लेफ्ट से एक्सेल एंड रिलैक्स। ये था सूर्यभेदी प्राणायाम जो कि सर्दी जुकाम के लिए बहुत अच्छा है। और भी प्राणायाम है जैसे कपालभाति, भस्त्रिका, अनुलोम विलोम और नाड़ी शोधन। ये भी आपको सर्दी जुकाम में बहुत हेल्प करते हैं। आप इनको भी प्रैक्टिस करिए और हम नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे भस्त्रिका, कपालभाति को देखेंगे। आज के लिए इतना ही। ओम सभी को, आप सभी के अंदर बैठे परमात्मा को मेरा कोटि कोटि प्रणाम और धन्यवाद। ओम।